हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज आम न्यू ब्लॉग के आपण के स्वागत। देख पारे आज सकाल 7 बाजिगलाना। आम लोड करवार लगे जिमु इटा अमार छक जो लोड करवार छे। लोड कर भवानीपाटना जिमु आम गाड़ी ठिया देख पारे। इन्हें आमर सब भाई मन गाड़ी भी सब इना अच्छे। इन आम अमार छक गला पर से आम लोड करमु। आसन लास्ट तक मोर वीडियो देखन अपने सब वीडियो रे देखामा। हेलो फ्रेंड्स, फाइनाली हमार गाड़ी मिल रे लोड सरीगला। देख पारे हमार गाड़ी जी आम पेट्रोल पंप गए। पेट्रोल पंप रे फिर डीजल पकईकरी बाहरी में देख पारे पेट्रोल पंप के पहुँचलु। ए पेट्रोल पंप रे आम डीजल पकाला पर फिर बाहरी पड़मा भवानीपाटना लगी पहुँची गलु। भवानीपाटना देख पारे हमार गाड़ी ठिया ए कंटा करमु आम गोदाम बगुर कंटार लगुचन से गाड़ी मन ठिया से जगह हमार गाड़ी खाली हवा। देख पारे हमार गाड़ी खाली गला। खाली कला पर आम पलि आलु ने होटेल के। चलन जीमा आम होटेल रे खाना खाएमा। बगुर उगुर भी अच्छन जो जोटा होटेल के देख पारे प्रेम होटेल अच्छे। खाई फिर आम बाहरी मुके सिंगा लगी चलन।